जैसे कि एक्सट्रीमली हार्ड जो एलिमेंट्स होते हैं जैसे आयरन है, इनका एसिड के साथ रिएक्शन बहुत स्लो प्रोसेस होती है। सॉफ्ट मेटल स्पेशली अगर वो एसिड के साथ रिएक्ट होते हैं तो वो सॉल्ट देते हैं, साथ में हाइड्रोजन गैस देते हैं। सिमिलरली हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम जिंक मेटल लेंगे। तो जिंक मेटल की रिएक्शन आपकी एनसीईआरटी में ऑलरेडी गिवन है। तो हमने ये पाउडर फॉर्म में जिंक ले लिया और जिंक को हम रिएक्ट कराएंगे डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ। इस कोनिकल फ्लास्क में थोड़ा सा जिंक ले लिया, पाउडर ही जिंक है, और पाउडर जिंक को हम रिएक्ट कराते हैं। पाउडर फॉर्म में क्यों लिया, जिंक ग्रेनुअल क्यों नहीं लिए, क्योंकि वो रिएक्शन थोड़ी सी स्लो हो जाती है ना। ये कॉर्क लिया है जिससे कि जो गैस इसमें बनेगी वो गैस यहाँ से स्किप ना हो पाए। आपने रिएक्शन ऑलरेडी पढ़ा होगा, जिंक प्लस HCl क्या होता है, ZnCl2 प्लस H2 गैस। हाइड्रोजन गैस का टेस्ट है ये। हाइड्रोजन गैस एक तरीके से फ्लेमेबल भी है, जलती है ना। तो अगर हम जैसे ही फायर के कांटेक्ट में आएगी तो एक पॉप साउंड के साथ हाइड्रोजन गैस क्या होगी, यहाँ पे रिलीज होगी। देखा, जो आपने देखा ये फ्लेम क्रिएट हुई, क्योंकि ये फ्लेमेबल होती है तो ये जलती है, इसलिए आपने देखा थोड़ा सा साउंड आया था, उतना ज्यादा नहीं आया।